शंकर भगवान की जय, माता पार्वती की जय, शिवगणों की जय। शिव पुराण में महादेव का उत्तम महत्व और शिव महिमा का बखान किया गया है, जिसे सुनने पर हमारी अंतरात्मा और हमारे ये जन्म, इतने जन्म लेकर जब मनुष्य बने, हमारा मनुष्य जन्म धन्य हो जाता है। देखिए कितनी अच्छी बात बताई है, शिव महिमा का बखान किया गया है बहुत ही अच्छे तरीके से। ब्रह्मा से लेकर तृण पर्यंत जो कुछ भी यहाँ देखा जाता है वह सब कुछ शिव रूप ही है। उसमें नानात्व की कल्पना तो झूठी है। सृष्टि के पूर्व भी शिव की सत्ता बताई गई है, सृष्टि के मध्य में भी शिव विराजमान है, सृष्टि के अंत में भी शिव रहते हैं। जब सब कुछ शून्यता में परिणत हो जाता है उस समय भी शिव की सत्ता रहती ही है। हे मुनीश्वरों, शिव को ही चतुर्गुण कहा गया है। वे ही शिव शक्तिमान होने के कारण सगुण जानने योग्य हैं। इस प्रकार सगुण निर्गुण के भेद से दो प्रकार के हैं। जिन शिव ने ही भगवान विष्णु को संपूर्ण सनातन वेद, अनेक वर्ण, अनेक मात्रा तथा अपना ध्यान और पूजन दिए हैं, वे ही संपूर्ण विद्याओं के ईश्वर हैं, ऐसी सनातन श्रुति है। अतः शंभु को वेदों का प्राकट्यकर्ता या वेदपति कहा गया है। महादेव ही सब पर अनुग्रह करने वाले शंकर हैं। कर्ता, धर्ता, हर्ता, साक्षी और निर्गुण भी वे ही है। दूसरों के लिए काल का मान है, परंतु काल स्वरूप रुद्र के लिए काल की कोई गणना नहीं है। कितनी अच्छी बात कही है। दूसरों के लिए तो काल यानी समय की गणना है कि कितने वर्षों से है, लेकिन काल स्वरूप रुद्र के लिए काल की कोई गणना नहीं है कि कब इनका जन्म हुआ, कब ये आए और कब तक ये रहेंगे। इनकी कोई गणना नहीं है महादेव की, क्योंकि वे साक्षात स्वयं ही महाकाल हैं। महाकाली उनके आश्रित हैं। ब्राह्मण रुद्र और काली को एक से ही बताते हैं। उन दोनों ने सत्य लीला करने वाली अपनी माया से ही सब कुछ प्राप्त किया है। शिव का कोई उत्पादक नहीं है, शिव का कोई उत्पादक नहीं है, उनका कोई पालक नहीं है, कोई संहारक भी नहीं है। वे स्वयं सबके हेतु हैं। एक होकर भी अनेकता को प्राप्त हो सकते हैं, अनेक होकर भी एकता को। एक ही बीज बाहर होकर वृक्ष और फल आदि के रूप में परिणत होता हुआ पुनः बीज भाव को प्राप्त हो जाता है। उसी प्रकार शिव रूपी महेश्वर स्वयं एक से अनेक होने में हेतु है। यह उत्तम शिव ज्ञान तत्वतः बताया गया है। ज्ञानवान पुरुष ही इसको जानता है, दूसरा कोई नहीं। बोले शिव शंकर भगवान की जय। ओम शिव शक्ते नमः। नमः पार्वती पतये हर हर महादेव। ओम शिव शक्ते नमः।